I'd like to bring to the stage now Shirin Pasha, who again is the head of the film and television program at the National College of the Arts in Lahore. Shirin? Shirin is going to be discussing the inception of television in Pakistan all the way up until the 1980s. I'm always grateful for a little bit of height, and so I just quietly pushed it in place. Most rostrums don't have it, so I have to request for it. Well, don't be scared with the file, and I would personally say I'm now very comfortable with students and creating dialogues, so we've decided to shift this session into a kind of a dialogue between what I have here and between myself and a friend and a colleague and very proficient journalist here in Karachi. One of the people who are missing from this is going to be Shahida Ghazi, which is in your panelist, but I would like to call Ghazi Salahuddin to come join me. When we all got to look at the changing scene, which was really film schools erupting at different levels, it was a very exciting time. I think that we people who had seen, the ups and downs of this industry, the representation, sometimes the lack of, trained people, a whole lot of things. It was a very exciting idea to get into. But we all realized the challenge of that. And I think individually, I shared with Dr. Framji last evening that we were, all these departments were going, I'm sure, through how to be able to handle the academic part. And no model in the world was ideal for people to begin to say, okay, now this is an ideal model. It could be said for scientific departments, but it could not be said for film departments. I mean, there is the Bollywood, then there is the Pune Academy, then there is the European schools, and yet none of it fitted what our requirement was right here. And that was the challenge. And we are dealing with that challenge in the classroom with you guys. You are our people who will be going into the field. You will be now looking at things. So how to be able to inspire, motivate, challenge, and how to be able to get you at the age of 18 years old and captivating you for 4 years and unleashing you back into the society and think of you now as the new promoters, the looking at the challenge, representing our society, looking at our roots, looking at our literature, languages, and the galaxy of things that the minute you step out of the gate here, you will start noticing that this needs to be represented, that needs to be told, this is the story needs to be adapted, this is what we need to do. So how are we going to take care of that? So we all ended up, Premji was also talking about it, I faced it with my staff, the visionary aspect of departments. And I find now a wonderful, landscape of things happening in Karachi, in Islamabad, Lahore. And now our next stage has already begun. The core is there. You all are there. And you're graduating, my God. The distinctions are piling and the honors are piling. And you're, restless to get into the field, other things start happening. So you see, one good thing happens, a lot of good things starts happening. And one wrong thing in the wrong place, and it starts. It's as fragile as that. So, like they say, you have to really, peace is harder than war to maintain. Because peace, you fall back, you sleep, you say everything is hunky-dory, everything is fine, but it is not. You have to work hard every minute for that. So people, when I began, they were kind of wary, and they said, jaldi jaldi camera haathon mein do, aur jaldi jaldi achhi achhi filmein banana sikha do. So I thought ki hamare paas to koi bhi aisi pill nahi hai ki hum jaldi jaldi gholein aur jaldi jaldi pila dein aur wo 18 saal ka bachcha jo hai wo Daneshwar ban jaye aur sab formula usko pata ho.
उसके अंदर लिटरेचर कहाँ है, पढ़ता कोई नहीं, किसी ने ध्यान नहीं दिया, किसी ने कभी बात नहीं की किसी से, हर चीज़ हर एक के अंदर बॉटल्ड है, उसको अब आउट ऑफ द बॉक्स निकालना है, झाड़ना है, चीज़ें कन्फ्रंट करनी है अच्छे अच्छे तरीक़ों से, और उसको इस चीज़ के अंदर मोहब्बत दिलानी है। आई फील इतनी ये टफ फील्ड है, इतनी चैलेंजिंग फील्ड है कि इसमें आराम कोई नहीं। फॉर इंस्टेंस आई नेवर सिट, आई गेट रेस्टलेस बिकॉज इट्स अ ट्रेनिंग ऑफ 3 decades दैट यू आर ऑलवेज स्टैंडिंग, यू आर ऑलवेज मूविंग एंड यू आर ऑलवेज लाइक चैलेंज्ड। सो यू नो इट्स यू नीड दैट काइंड ऑफ परसिवियरेंस। हाउ डू यू ट्रेन पीपल फॉर दैट? यू ट्रेन पीपल टू लव देयर वर्क, टू लव रीडिंग, बिकॉज रीडिंग मेक्स यू इमेजिन वॉट इज द स्टोरी, वॉट इज द फिक्शन, हू स्टोरी इज इट, वॉट इज द ऑथर सेइंग, व्हाई इज ही टेलिंग मी 10 pages ऑफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द इवनिंग, एंड व्हाई कैन यू कट इट डाउन इन टू अ मॉडर्न शॉर्ट स्टोरी, एंड वेन यू गेट इन टू अडेप्टेशन एक्सरसाइज मेक देम यू नो लव वॉट दे आर डूइंग, सो दे डोंट थिंक लाइफ इज नॉट having fun because all the fun you're missing if you're not doing. So this was almost like I love to read class. I mean, it sounded so funny, sounded so amateur, but it really worked. So that's the way we tried at our end, how to be able to, you know, get certain things together. So there we go now. We have history. Our first challenge was talking about history of Pakistani cinema. And history of Pakistani cinema, where does it begin? What is it? What is our history? You try to find your history and you can't. Either it's not there, it's spoiled, it's not discovered, it's not written about, it's not archived. But when you go in trying to look at the broader sense of history, you find it. And it's amazing. You hate Pakistani cinema, but you grow to love it because you feel that without nothing there, you know, a tattered, battered area, there were people who were passionate about things. Take the example of Noor Jahan. I mean, back at 1947, she had already made Jugnu, a smashing hit. The kind of memorable songs and lyrics and story, social themes, all of them, nothing, you know, artificial cosmetic about it. And there she was, directing it, producing it, acting in it, singing the lyrics. I meet one woman who's just supporting this, and there's nobody else around her for miles. So that's where we began, you know. And tattered state of most of the production studios, like there were in Lahore, was a center. Already pre-partition, we have a shared history with India of 40 years. And in that 40 years, I discovered that Lahore was what? What did it stand for in pre-partition history of the subcontinent? And Lahore stood for talent of the entire area, all around the Punjab, I'm sure Sindh, because it has such a great tradition of music and folk. There were people who would converge into the large cities, come into Bhati Darwaza Lahore, the Chelsea of Lahore, that would be called, and there they would be honed a little bit and send to Bombay. Bombay producers, big whiz sates who were by then, you know, looking at the production and the money which went into mega productions, would take Lahore talent very seriously. And if somebody were to say, okay, this talent has come from Lahore, they would stop everything and take that talent very seriously. And there you go, Daleep Kumar, Rafi Singer, 10 best lyricists, 20 best music composers. Just open the sites and you will find that they were somewhere around that area. So that reservoir was there. I mean, when cinema finishes anywhere, or you study cinema anywhere in the world, the first thing you want to know is, are the people's cinema going? Do they have the knowledge of all the production levels which are required to make good cinema? Do you have stories of your area? Do people know how to put them into screenplays? And you put it all together and you have a flourishing base from which industry can emerge. Of course, peculiarly, industry also nosedives. So all the countries of the world also know that this industry needs money,
this industry needs support. And as time went by in decades, it also needed new technicalities, like Dolby systems, like widescreen effects, like CinemaScope screens, and sound systems, which were coming in the 50s, and labs which could have color prints coming out. So all that needed investment. No set like Bombay was available in Pakistan. So the technology became very cracked, old-fashioned, outdated, and yet Pakistan didn't get the support for this. Now, coming back into the history of Pakistan, how do we define it? I grew to love it because it showed how people were crazy about cinema, and already also the threat to it. The threat came from a number of ways. Already there was traditions of the progressive writers movement in 1932, 33, 34. There had been people who were saying, stop these qasidas, stop these long novels, and let's modernize, let's bring the short stories in. And they got together, and these progressive writers started writing and publishing. So if you take up a periodical like Angare, it is full of, and it was all real stories. It was all about real people. And this is my point, that short stories and progressive writers are the base of your own culture, your roots. So it was a very important thing to go back to. So to me, a filmmaker can very easily really start relating with that. That there was a time for change, and it was manifested. And these are the writers, and these are the lists of people we need to know, and to pick up the books and start reading. What were they writing about, and how do we transform these things? Short stories, 2 pages, 3 pages. And Angare, like London Ki Ek Raat, so beautiful, written by Zaheer Saab and a few others. I mean, it's delightful for you to delve into your own literary roots and not look at Jane Austen look at Jane Austen, but also know how to adapt and to be able to get things out of Jane Austen for that matter. So we begin from there, and we then get on to the struggle which was there in the 50s. Now, 50s ke andar ye baat tay ho gayi thi ki Pakistan jo bana hai, uske andar hum film ko entertainment ke box mein rakhe ya film ko as a representation of society bataye. Aur ye jung jo hai, ye pehle din se Pakistan banne ke baad shuru ho gayi thi, jisme Rab Nishtar, the first information minister, said, हमें क्या ज़रूरत है फिल्में बनाने की? हिंदुस्तान फिल्में बनाए और हम देखें. So what does it mean? मतलब हिंदुस्तान के हीरोज़ हमारे हीरोज़ हैं. और what about your own areas which encompass Pakistan, and your own heroes and your own writings and your own representation? As time will go by, will we always depend on other countries and cultures which will come and show their stories and their heroes and representatives? So this was the modern kind of a jung jo hui us waqt, ke hum kyun filme banaye, aur ye kis kisam ka attitude hai. Is attitude mein wrapped jo hai wo cheeze hain jo feudalistic thinking hai. Piche baith ke aap dekhiye nawabin ki aur mujra ho aur ye cheeze, usme bhi ek bahut ek respectability thi, lekin jab aap modern चीज़ के ऊपर आते हैं, एंड व्हेन यू नो मीडियम इज़ द मैसेज एंड यू टॉकिंग अबाउट सिनेमा, देन इट ब्रेक्स दोज बैरियर्स जो मजलिसी का हो, और उसको एक नया मीनिंग आपको देना पड़ता है और काफ करना पड़ता है, वो नहीं था. तो इस लिहाजा कोई चीज़ भी थ्रेट लगने लगी, और जो पहला कॉन्सेप्ट है सेंसरशिप्स का, वो आने लगा. लेकिन दैट्स व्हाट आई एम सेइंग, दैट वी नीड टू बी प्राउड दैट द प्रोग्रेसिव राइटर्स मूवमेंट के लोग जो पाकिस्तान में आए 1950s में, उन्होंने देखा कि हमारे यहाँ अब क्या हो रहा है. ये डांस एंड फिल्म टाइप ऑफ फॉर्मूला जो इस वक्त निकल रहा है, और ये जो बाहर से आने वाले फिल्में हैं वो सेंटर स्टेज आ रही हैं. तो एक टीम ऑफ यंग पाकिस्तानी फिल्म मेकर्स वेंट अप, जिसमें ये फरीद अहमद थे, उन्होंने कहा जी ये आप बंद करें फिल्में लाना यहाँ पर, और हमें इजाज़त दें, हम बनाएंगे. अगर सारे हिंदुस्तान के अच्छे लोग पार्टीशन में उधर रह गए
और सिनेमा ओनर्स भी रह गए और यहाँ पे बैरन लैंडस्केप हो गया, तो हमें मौका दीजिए और हम इसको ट्रेन करते हैं, हमें बस थोड़े से इतने सीड मनी चाहिए कि हम अपनी थीम्स को निकालें। उन्होंने कहा नहीं, उन्होंने बात उनकी सुनी जो इम्पोर्ट करना चाहते थे, और वो एक छोटा सा बैंड ऐसे ही कमर्शियल किस्म के चीज़ों के लिए गया था उनका। तो लिहाजा इस किस्म की छोटी छोटी डिसीजंस जो हैं वो 50s में माउंट अप हो गई, और जो दूसरे लोग द लिबरल पार्ट पीपल हु वर फाइटिंग फॉर फिल्म्स फॉर रिप्रेजेंटेशन, उसमें फैज साहब की फिल्म जो एक ही फिल्म आपको वो सारी चीज़ बता देगी कि जागो हुआ सवेरा, जिसको हमने घुमा भी दिया और फिर मिल भी गई शुक्र है कि कहीं ना कहीं से, उसकी भी लंबी कहानी है, लेकिन उन्होंने कहा कि लुक लेट्स पुट एन एंड टू दिस एंड रियली मेक अ फिल्म ऑफ दैट काइंड। सो ही चोज, ही केम अलॉन्ग विद द डायरेक्टर दैट ही हैज चोजन, एंड ही लुक फॉर अ कैमरामैन इन लंडन, दे लुक फॉर अ एडिटर हु वाज अ ब्रिटिश एडिटर, दे पुट इन मनी एंड दे इमेजिन, कितनी बड़ी बात उन्होंने की कि उनको जो सब्जेक्ट मैटर चाहिए था वो उस वक्त ईस्ट पाकिस्तान के एक छोटे से मछेरे गांव की कहानी, यानी कि वेस्ट पाकिस्तान के लोग जाके अपने भाइयों की मिजरी और उनकी करेज और उनकी लाइफ दिखाना चाह रहे थे। यू नो इट मेक्स यू सो प्राउड दैट दिस वॉज समथिंग, if that had been a model our history would have been changed. So here was the group who was talking sense, who was really bringing about cinema of a new kind, aur exactly us waqt kya hua, ye 50s mein film ka graph upar chadhne laga aur ek pehla golden period jo hai wo 50s mein isko hum kehte hain, aur yahan pe filmein jo hain wo 100 se upar saal mein chali gayi, lekin uske foran baad जब जागो हुआ सवेरा भी उसी वक्त बनी 1957-58 में अयूब खान। सो जो ग्राफ है पाकिस्तान में, आई जस्ट रैप दिस अप बिकॉज दिस इज यू नो एंटायर कोर्स, दैट फ्रॉम पार्टीशन इट वेंट अप एंड डाउन, सेंसरशिप दिस दैट एंड द अदर, एंड देन इट रोज ग्रेजुअली, पीपल पुट इन मनी, दे पुट इन स्टोरीज, दे पुट इन, एंड द टू टाइप्स ऑफ सिनेमाज वेंट, एंड देन देयर वाज दिस क्रैश व्हिच वाज द फर्स्ट मार्शल लॉ, इन्वेस्टर्स भाग गए, फिल्में जो सेट्स पे थीं वो ख़त्म हो गई, जागो हुआ सवेरा गुम गई, और प्रोड्यूसर्स ने प्रेशर डाला, जागो हुआ सवेरा में गाना नहीं है, वो बेचारे जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर्स थे उन्होंने गाना भी बना के डाल दिया एक ऐसे ही सीन में रंगीन किस्म का। यू नो दिस इज क्रेजी प्रेशर्स, नोबडी इज अंडरस्टैंडिंग व्हाट सिनेमा इज अबाउट, बट इट इज बीइंग डन। अच्छा, सिमिलरली फिर 60s में जब आते हैं, आई एम नॉट गोइंग टू गो थ्रू दैट, बट 60s में भी अयूब खान आ गया, तो फिर अयूब खान ने, आई मीन कंपेयर टू ज़िया आप कह सकते हैं इतना बुरा नहीं था, डेकेड ऑफ प्रोग्रेस भी उसके नाम से देते हैं, लेकिन इट्स नथिंग, इट्स जस्ट यू नो अ काइंड ऑफ अ स्लो ग्रेजुअल रेस्टोरेशन ऑफ कॉन्फिडेंस इन पीपल। टीवी आ गया 1964 से हमारा सेशन शुरू हो रहा है कि ये वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट टेलीविजन, ही स्टार्टेड यूजिंग इट फॉर हिज ओन प्रोपेगेंडा। फिल्म्स के अंदर एक न्यूज़ रील चलती थी जो 35mm की न्यूज़ रील है, फिल्में तो बन नहीं रही, उनको तो आप पैसे नहीं दे रहे 35mm के ऊपर फिल्में बनाने की, अपनी न्यूज़ रील जो हर हफ्ते चेंज होती है उसके लिए आप तैयारी करने के लिए, और वो पूरे पाकिस्तान के सिनेमा हाउसेज में वो डिस्ट्रीब्यूट हो रही हैं। आई मीन इमेजिन द कोलोसल, और वो सारा कहीं पहाड़ पड़ा होगा अगर किसी ने जला नहीं दिया तो उस वक्त का भी। तो टेलीविज़न उस वक्त जब आया तो एक छोटा सा खिलौना था जो लोगों के घरों में आया, उसको किसी ने थ्रेट नहीं समझा, उसको उसका पावर अभी इतना ज़्यादा जो था वो फोर्सी नहीं किया किसी ने कि किस टुमल्टस तरीके से ये बढ़ेगा और ये कहाँ जाके बात रुकेगी। तो टेलीविज़न, इट वाज वेरी लकी एट दैट टाइम कि असलम अजहर जैसे, लाइक ही इज वन मैन हु सेट थिंग्स टू चेंज, जिस तरह नूर जहान इज़ वन वुमेन हु सेट यू नो टू होल्ड एंड कमांड एंड change the destiny of where things were going. Similarly, Aslam Azhar, who will be on screen in a little bit of time, a few minutes, he was there at the helm of things. And naturally, ye jo progressive writers movement ki taraf wala jo line thi, wo unhone saath saath build karne shuru kar di 60s. Slowly, the graph of people's confidence, viewership, stories, technicians, actors, actresses, directors,
they all started coming in line. And 60s ended up by, you know, chocolate heroes, Waheed Murad, Sabiha Khanum, Musarat Nazir, you know, and all good films. I mean, and all socially relevant films. There's not a single plastic, you know, kind of a blockbuster. So the Pakistani trait, which I see in decades, and we'll follow it up, was really real stories. And today, the real stories are very complex. It's not choti si camera ke upar jaake gaon mein kahani banao. Realism ki to bahut theories hain. Aur realism ko aap bahut levels pe le ja sakte ho. Aur realism aaj aapki 3D animation se aur aapke special effects se, jisse filhal hum ye kaam lete hain ki mukka ने किसी को मारा तो वो उड़ के वहाँ चला गया, या खून को बढ़ा दिया, या चीज़ें कर दिया. अगर आप मैजिक रियलिज्म में यही इफेक्ट्स डालें तो आपकी अपनी पुरानी कहानियाँ जो तिलिस्म होशरुबा हैं और ये सारी दास्तानें अमीर हमजा हैं, तो ये आप हैरी पॉटर से हज़ार गुना ज़्यादा आप उसके अंदर जा सकते हो. एंड द काइंड ऑफ इमेजिनेशन दैट यू सो टेक्नोलॉजी व्हेन ऑल इज़ लॉस्ट वेल टेक्नोलॉजी इज़ मूविंग ऑन. रात दिन गर्दिश में सात आसमान होके रहेगा, कुछ ना कुछ घबराएं क्या. तो ये वाली चीज़ है कि वो तो चीज़ें हो रही हैं और हम रिसिपियंट्स हैं टेक्नोलॉजी के और साइंस के. तो हमें रस्ते अपने आर्टिस्टिक मिल रहे थे वहाँ भी. सो कमिंग बैक टू द 60s, वो जो चॉकलेट हीरोज़ थे, वो जो वहीद मुराद, और जो यानरा था उस वक्त, द गुड फैमिली मुस्लिम यानरा, नाइस फैमिली, नाइस क्यूट लिटिल गर्ल, always kind of hard to get, and the morality issues, etc., etc., but charming. They were charming films. Families used to go. There was a cinema culture going. And then the film graph again rose from, like, in this early, the late 50s, it had crashed. It grew in 10 years back to the fifth largest film industry in the world. Hard to believe. By 1971, before the break with East Pakistan, we were back to 130 films a year. So, Ireland mein main thi last time, maine unse pucha aap kitni filmein banate hain, kehte hain mashallah 4 film a year ho gayi hain hamari. So, you know, in comparison, like, there was cinema, you know, going public, there were people, there were heroes, investors, and then what happened? East Pakistan. Yeah. So, aap apni history ko agar dekhen samne rakhke, तो आपको अंदाज़ा होने लगेगा कि ये सारी चीज़ें कितनी जुड़ी हुई हैं आपस में, और कितनी, और हमारी टेक्नोलॉजी सिनेमास की हशर हो गया. 60s में कुछ नहीं बदला, जबकि हमारे ईरान ने और इंडिया ने हैवी इन्वेस्टमेंट्स की अपनी इंडस्ट्री में. तब साउंड सिस्टम पुराने आर्केक हो रहे थे, डॉल्बी सिस्टम्स आ रहे थे, सराउंड साउंड आ रहा था, हमने कुछ नहीं किया. हम तो बल्कि एक स्टेप चले गए, उन्होंने कहा जी इसकी भी ज़रूरत नहीं, ये भी निकाल दें, इसमें से भी कॉस्ट कम हो जाएगी, ये भी कम कर दें, इसकी भी कॉस्ट कम होगी. उसकी जो आर्टिस्टिक वैल्यू है वो भी गिरती रही, और उसकी जो टेक्निकल साइड थी वो बिल्कुल पथेटिक हो गई 1970s. एंड विद द ब्रेक ऑफ वेयर वी आर गोइंग, व्हाट्स हैपनिंग पोलिटिकली, रियली रियली ट्रांसलेटेड, एंड सडनली यू नो ऑल सेट्स एंड ऑल फिल्म ऑन द सेट्स अगेन स्टॉप. Where will we go? East Pakistan, by the way, was another big market. And nobody knew what was going to happen to the industry, which was depending now on East Pakistan. And Dhaka was a very big center of talent. And Shabnam, Nadeem, Robin Ghosh, these were all people who had come in. And the lyrics of East Pakistan. I mean, if you look at A Dream of a Pluralist Pakistan, you'll cry. Why did we give up so much, which was so beautiful for us? And if we believe that we are different, and we are tolerant, and we can live together with the beauty of what diversity means, then you will definitely think it's one of the biggest tragedies which can happen when you lose people who think differently. Because wohi to imtihan hai. Sabne ek saf mein khade ho ke kya karna hai. Wo to kuch hai hi nahi. Koi challenge hai, kuch nahi hai usme. So this thing about, you know, having, like Lahore, I come in Lahore, one drive down the mall will show you the beauty of the colonial architecture, and then the Hindu architecture, then the Jaini architecture. I mean, so you know, you feel so proud that this was a city which coexisted. And then this was a dancing hall, this was a painting studio of Sanyal, and this was, you know, where Sir Gangaram, you know, was doing his own thing. I mean, you have that city of barbed wire, because everybody should think alike, they should wear the same thing, think through the same things. So these are all the stories and topics that we have. You know, to play around with. So
70s, when after the crash and films went down, a certain anger developed. And suddenly, a film came out called Bashira. And Bashira was the beginning of what was later going to be, during Zia's time, a genre which is the symbol of, you know, a huge sickle the farmers used to cut things out. So this was a film full of blood, violence, crime, but there was a strange kind of a justice. I mean, the film apparently begins with somebody in prison who has been wronged, and his sister is getting married that day, so he jumps out. He, you know, pulls all the slashes and he jumps out, rides on a horse, and see kaun maa ka laal hoga jo mujhe aaj roke jab meri behan ki shaadi ho rahi hai. So ye wo us kisam ki jo justice hai jisme aap self destruct bhi ho sakte hain, lekin aap, the audience will be with you, because the audience is now in that critical state of mind that they want to see somebody address things violently. You've lost half a country, and you know you want to show goody goody films, chocolate heroes like singing and dancing. So that was not going to be the formula that the people would have liked to see. And then when after 71, and the film ends that he goes to prison and he's going to die, but he buries that hatchet. And he buries that hatchet and he says, jab mujhe justice ki zarurat hogi, tab main isko nikalunga, tab tak ye covered ho. Aur jab pehli film Ziaul-Haq ke zamane mein isi genre pe bani, to us sultan rahi wo dig kar raha hai. So he's digging for justice. So justice can only be had from, you know, violence. So that was the kind of a, and you do admire, you know, at the bottom of your heart, that, you know, when you say ke mazloom jo hai wo mazloom hi rahega jab tak sar na uthaye, to aap koi ek irrational kism ka ek justice, at least the class who is suffering will. And that's why Maula Jatt, with Ziaul-Haq's tenure, Maula Jatt ran for 5 years to full packed houses. And a lot of people, including Hanif Qureshi and our main young writers now, they said that they were really, really inspired by Maula Jatt. And the dialogues, they all remember. In every village, everybody knows the film dialogues by heart. So that was the kind of thing that films are still, even in a very tattered state, were represented, and they were making it, and there was actually no industry by that time. And it was, God knows how it was all being done. But there was a little island in 1970s, which really was very interesting to see, that what were the real filmmakers, real writers doing, and how did that come about? So I asked my colleague, Ghazi Salahuddin, to sketch that time period, that beautiful moment, and that you can see that, okay, that's what was, you know, culmination of some of the things we've been talking about, which seem to be our roots, and seem to be that sensitive material, and how that came about. Of course, at the bottom of it was that it was 75, and there were no censorship laws. So Ghazi will say a few words on it, and then I come back. Shukriya, Shiri, and you have provided a very extensive backdrop to our, the theme of this session. Pehli baat ye ke, I am happy to be here. It's good to talk to young people. I always welcome an opportunity to interact with young people. Sometimes it's very frustrating. Sometimes it's very inspiring, but it's always worth trying ke bhai, इन लोगों से बात करें, और जो हमारी ज़िंदगी का एक मिशन है, कम से कम मैं ये समझता हूँ कि मैं बहुत कोशिश करता हूँ टू इम्प्रूव रीडिंग हैबिट्स, टू अर्ज देम टू रीड, टू थिंक, टू सिर्फ बी क्रिएटिव. और जिस ज़माने की हम बात कर रहे हैं, 60s की, 70s की, और 64 से 1980 का हमें जो पीरियड दिया गया है टेलीविज़न के हवाले से, वो ज़माना बहुत दिनों पहले गुजर गया. यानी नॉट इन टर्म्स ऑफ
the number of years, but in terms of how things have changed, because you are dealing with, in this department and in your careers, with something that has changed the world and is changing the world at a pace that is bilkul tareekh mein iski koi misal nahi hai. Information technology ne jis tarah duniya ko badla hai, aur television iski ek misal hai. Lekin aap dekhiye ki jab 1964 mein television aaya tha, Shiri keh rahi thi ek khilona tha, bilkul ek nayi cheez thi, ek adventure lagta tha us waqt. अब जो आप लोग हैं उनको बताना ज़रा मुश्किल है कि वो ज़माने कौन से थे, इसलिए कि एक तो यह है कि तारीख से हमारा कोई, तारीख से कभी हमने दोस्ती नहीं की, हम छुपे छुपे फिरते हैं तारीख से, तो हमें नहीं पता 60s में क्या होता था और 70s में क्या होता था, मीडिया में क्या होता था, टेलीविज़न में क्या होता था. लेकिन ये देखिए कि आप लोग जिस टेक्नोलॉजी के साथ जी रहे हैं इस वक्त, जिसमें आपका सेलफोन है, जिसमें स्मार्टफोन है, जिसमें फेसबुक है, सोशल नेटवर्किंग है, ये सब कितने पुराने, 60s में कोई तसव्वुर नहीं था इनका. 60s में एक ब्लैक एंड वाइट पायलट प्रोजेक्ट 64 में शुरू हुआ, कराची टेलीविजन स्टेशन 1967 में शुरू हुआ, विच वॉज अ प्रॉपर, उसकी तारीख शायद आपने कुछ पढ़ी हो. लेकिन 60s में जब ये चीज़ें आईं, और अभी राहत काजमी अपने कीनोट एड्रेस में कह रहे थे कि टेलीविज़न का कोई असर नहीं पड़ता या इस किस्म की कोई स्टडी नहीं है कि माशरे पे क्या असर डालता है, ये सही है कि ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स सूरत हाल है और हमें नहीं पता कि टेलीविज़न हमारे साथ क्या कर रहा है, लेकिन हमें यकीन है कि कुछ ना कुछ कर ज़रूर रहा है, डूइंग समथिंग. और टेलीविज़न ने कैसे माशरों को बदला है उसकी भी तारीख आपको पता होगी. आपको पता होगा कि वियतनाम वॉर कब एक इशू बनी अमेरिका में, जब उनके लिविंग रूम्स में उसकी फुटेज चलना शुरू हुई जो कि दूर जंग हो रही थी, हाउ इट चेंज्ड अमेरिका. तो टेक्नोलॉजी ऑलवेज चेंजेज अ सोसाइटी, माशरे को बिल्कुल बदल देती है. आपकी जो कहना चाहिए कि जिस तरह से आप इंफॉर्मेशन गैदर करते हैं, जिस तरह उसको प्रोसेस करते हैं, जिस तरह इंटरेक्ट करते हैं, जिस तरह अपने आप को रिलेट करते हैं अपने माशरे से, पूरी दुनिया से, वो टेक्नोलॉजी ने उसको बिल्कुल बदल दिया है. और मैं थोड़ा सा एक मिनट इसी क्योंकि पॉइंट के साथ रिलेट करती है, एक बहुत ही इम्पोर्टेंट चीज़, मैं भी आपके साथ एग्री करूँगी कि बहुत से मॉडल्स इस वक्त दुनिया में थर्ड वर्ल्ड जैसे मुल्कों में, जिस तरह साउथ अमेरिका है या अफ्रीका शायद नहीं, लेकिन साउथ अमेरिका ने जो चीज़ की कि एक दफ़ा मैक्सिको सिटी में एकदम से सिंगर सोइंग मशीन सारी बिक गई. तो उन्होंने कहा ये क्या हुआ, मतलब आज तक तो कोई बिकी नहीं 500 से ज़्यादा, ये 500 मशीनें क्यों इस महीने बिक गई. तो सिंगर सोइंग मशीन वालों ने कोई सर्वे कराया कि क्या हुआ कि हमारी सारी चीज़ें बिक गई ताकि हम उस चीज़ को कांस्टेंट रखें. पता चला कि एक टेलीविज़न सीरियल नया निकला है और उसमें जो, और उसका नाम है मारिया, उस जो प्रोटैगनिस्ट है उसमें, और मारिया जो है वो अपने बहुत ही बुरे हालात लेके मैक्सिको सिटी आई ढूंढने के लिए पसमानगी के अंदर, और उन्होंने एक कर्ज़े के ऊपर वो मशीन ली और उस मशीन से फिर उनके सारे हालात बदल गए और लोगों ने सोचा कि इस मशीन के अंदर कोई चीज़ है जिससे. सो एक डॉक्टर रॉजर मूर हैं, रॉजर मूर ने, रॉजर एवरेट, ही इज़ पार्ट ऑफ द टेक्सास यूनिवर्सिटी जो बिल्कुल अक्रॉस द बॉर्डर है, उन्होंने जाके कुछ और केस स्टडीज़ की और हर दफ़ा ये प्रूव हुआ कि ये टेलीविज़न से इंस्पायर हो के थर्ड वर्ल्ड जो है वो एम्यूलेट कर सकती है. तो लिहाजा ये एक बाकायदा एक स्टडी बन चुकी हुई है कि आप चेंज बिहेवियर लोगों का कर सकते हैं. गोया के राहत साहब जो कह रहे थे वो बिल्कुल सही है कि चेंजिंग बिहेवियर्स इज़ वन ऑफ द हार्डेस्ट थिंग्स दैट यू कैन डू, बट यू नीड अ सर्टेन कंडीशन. इफ़ यू आर नॉट गोइंग टू प्रोवाइड दैट कंडीशन देन बिहेवियर्स आर नॉट गोइंग टू चेंज. यू नो इट्स लाइक विद बेबीज, दे आर नॉट गोइंग टू चेंज, यू हैव टू डू समथिंग टू सी. एंड देयरफॉर, और इसकी मैं जल्दी से तीन मिसालें आपको छोटी छोटी देती हूँ कि एक बिहेवियर को बदलने के लिए
आपको सोशली कल्चरली अप्रोप्रिएट होना पड़ता है. आप किसी अंग्रेज़ को देख के अपना बिहेवियर नहीं बदलेंगे, लेकिन आप अपने जैसे लोगों को चीज़ करते हुए देख के आप अपना बिहेवियर बदल सकते हैं, या उसको एक रोल मॉडलिंग शक्ल में देख सकते हैं जिसको आप एडमायर करते हैं. यू ऑलवेज वॉन्ट टू कॉपी समबडी यू रियली एडमायर, बट हाउ वुड यू नाउ क्रिएट दैट काइंड ऑफ अ कैरेक्टर दैट यू नो आई एज अ यंग पर्सन ऑफ 17 ईयर्स ओल्ड आई एम गोइंग टू एडमायर दिस गर्ल दैट आई एम सीइंग. अगर वो ऐसी चीज़ कोई कर देती है इन कैरेक्टर जो मुझे पसंद नहीं आती, मैं कहती हूँ नहीं नहीं आई डोंट वॉन्ट टू बी लाइक मारिया. सो इट हैज़ टू बी कल्चरली अप्रोप्रिएट. You should, you know, want to follow that. तो इस किस्म की चीज़ें हैं जो सीखी जा सकती हैं और थर्ड वर्ल्ड को सीखनी चाहिए. तो बात ये हो रही थी कि कैसे दुनिया बदल रही है, कैसे मीडिया का, टेलीविज़न का और जो न्यू मीडिया हम जिसे कहते हैं उसका, जो नई टेक्नोलॉजी जो कि हर रोज़ बदल रही है, उसका कितना ताल्लुक है कि हम दुनिया को किस तरह देखते हैं, अपने आप को किस तरह देखते हैं. अब जब टेलीविज़न पाकिस्तान में आया 60s में, तो वो ज़माना जो था 60s, आप लोगों को पता है 60s में एक रेवोल्यूशन समझिए कि आया था यूरोप में. डज एनीवन नो अबाउट द 60s? नहीं. वुडस्टॉक का था, बीटल्स थे 60s में, लेकिन और रेवोल्यूशन आया था. यंग पीपल, एवरीथिंग दैट यू सी नाउ इन टर्म्स ऑफ इमांसिपेशन ऑफ वुमेन, इन टर्म्स ऑफ सेक्सुअल मोरालिटी जो बदली है और जो चीज़ें बदली हैं, एवरीथिंग बिगैन इन द 60s. बल्कि यूरोप में तो अभी 40th एनिवर्सरी ऑफ द रेवोल्यूशन मनाई गई थी, 40 ईयर्स, और एक यूथ का रिवोल्ट शुरू हुआ था. इमरान खान तो नहीं थे तब, लेकिन तारिक अली थे. और पेरिस में, जैसे पेरिस में May 1968 इज़ नोन, उस पर किताबें लिखी हुई हैं कि कैसे लोग बाहर निकले, कैसे. तो 60s में द वर्ल्ड सीम टू हैव बीन यंग, जैसे कि एक यूथ का एक होता है ना. एंड 60s में पाकिस्तान में भी एक तब्दीली शुरू हुई, और टेलीविज़न ने उसमें क्या रोल प्ले किया, ये इसकी कोई बाकायदा स्टडी तो नहीं हुई, लेकिन हम कुछ चीज़ें इन्फर कर सकते हैं. ये इंस्टीट्यूट जिस शख्स के नाम पर है, एंड ही वाज़ अ वेरी कॉम्प्लेक्स कैरेक्टर, एंड यू डोंट हैव टू, आई मीन अ वेरी पोलराइजिंग कैरेक्टर ऑल्सो, सो यू डोंट हैव टू टेक साइड्स इन अ पोलिटिकल कॉन्टेक्स्ट. ही सिम्बोलाइज ए काइंड ऑफ ए रेवोल्यूशन इन पाकिस्तान इन लेट 60s, जबकि एक अवेयरनेस उसने क्रिएट की लोगों में, और उसका ताल्लुक जो था वो टेलीविज़न से तो नहीं था, वो एक और तरह का इंटरेक्शन था. तो 60s में ये जो चीज़ें आईं, तो पाकिस्तान में टेलीविज़न के आने के बाद हमने ये देखा कि उस वक्त का जो माशरा था उसकी जो कुछ एट्रीब्यूट्स थी वो रिफ्लेक्ट हुई टेलीविज़न. और आप उस ज़माने को अगर देखना चाहेंगे, और जब भी देखेंगे तो आप अपने मौजूदा ज़माने को इग्नोर नहीं करेंगे कभी भी, बिकॉज दिस इज़ योर पॉइंट ऑफ रेफरेंस कि इस वक्त क्या हो रहा है और तब क्या था. तब ये था कि एक कल्चरल एलीट थी इस मुल्क में, एक लिटरेरी एलीट थी. दूसरे, टेलीविज़न की डिस्पर्सल इतनी नहीं थी जितनी अब है, तो वो जो लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर का रोल होता है इस किस्म के मीडिया में, जो आजकल टेलीविज़न का जो मसला है जिसको हम रेटिंग्स की वॉर भी कहते हैं, वो ये है कि यू नीड टू गो टू द लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर. अब हमारा जो माशरा है, जो सोसाइटी है पाकिस्तान की, उसमें कोई इंटेलेक्चुअल एलीट इतनी बड़ी नहीं है, इतनी साइजेबल नहीं है कि वो क्वालिटी कॉन्टेंट उसको वायबल बना सके. Do you get what I am saying? Nahin, what I am saying is that there is not a large enough intellectual class in this country to make good content viable. Misal, choti si,
कि मैं एक प्रोग्राम करता था जियो किताब, आई डोंट नो इफ एनी क्वेश्चन देखा है, कोशिश थी किताबों के बारे में, और वो वायबल इसलिए नहीं था कि उसके देखने वाले बहुत कम थे। ये जो लोएस्ट कॉमन डिनोमिनेटर को केटर करते हैं, तो वो सारी दुनिया में ऐसी होता है कि जो लार्ज सर्कुलेशन के अखबार या लार्ज व्यूअरशिप के प्रोग्राम जो हैं वो लो लेवल के होते हैं, फॉक्स टीवी सब कुछ, लेकिन वहाँ एक इंटेलेक्चुअल क्लास ऐसी है जिससे थिएटर भी चलता है, म्यूजियम भी जिंदा हैं, ओपेरा भी है, किताबें भी बिकती हैं। हाँ, वो हमारे यहाँ नहीं है, एंड दिस इज़ ए मेजर प्रॉब्लम व्हेन यू टॉक अबाउट कि टेलीविज़न पे कौन सी चीज़ें हों, टेलीविज़न की क्वालिटी को किस तरह इम्प्रूव करें, रिपोर्टिंग की क्वालिटी को किस तरह इम्प्रूव करें, डॉक्यूमेंट्रीज अच्छी कैसे बनाएं। वो इसलिए कि वो हमारे पास नहीं है। ज़बान का एक मसला हमारे मुल्क में बहुत है, यहाँ उसका बहुत, वी आर इनफैक्ट हम जो हैं वो एक तरह से उसका एक टेस्ट केस आपके सामने है कि हम अंग्रेज़ी भी बोल रहे हैं, उर्दू भी बोल रहे हैं। इस मुल्क में अंग्रेज़ी जो है एम्पावरमेंट की ज़बान है, लेकिन आम लोगों को अंग्रेज़ी नहीं आती, बल्कि जो अंग्रेज़ी पढ़ लिख लेते हैं उनको भी अंग्रेज़ी नहीं आती। आई थिंक यू विल हैव एन एक्सपीरियंस ऑफ दैट कि अंग्रेज़ी नहीं आती लोगों को। ये वो मुल्क है दुनिया एंड इट्स ए लार्ज कंट्री कि ये दुनिया का छठा सबसे बड़ा मुल्क है। इस मुल्क में एक अंग्रेज़ी का चैनल जो है वो नहीं चल सका, इसकी पता है आपको, है ना। डॉन न्यूज़ उर्दू हो गया, जियो न्यूज़ जियो इंग्लिश जो है 2 साल हम ट्रेनिंग होती रही, नहीं निकला। 24/7 दी ओनली न्यूज़ चैनल सस्ता सा जो था एक्सप्रेस का, वो भी बंद हो गया। तो ये जो ज़बान का मसला है, इसकी वजह से जो एक एक्सप्रेशन चाहिए इस माशरे को, जो आपको चाहिए है, वो पॉसिबल नहीं हो पा रहा है। इट वॉज पॉसिबल टू सम एक्सटेंट इन द 60s एंड द 70s, जो अब नहीं है। मैं यहाँ पे चाहूँगी इसको थोड़ा सा, बड़ा इम्पोर्टेंट चीज़ आपने बात की, उसको थोड़ा सा डाइग्रेस करके अगर हम वापस उस गोल्डन पीरियड जिसको हम कह रहे हैं वो गोल्डन पीरियड था, अगर हम उसको एक्सप्लेन कर दें कि वो क्यों गोल्डन पीरियड था और वो क्या उसमें रीजंस थे, फिर हम वापस आएंगे, क्योंकि लेटर ऑन देयर विल ऑलरेडी बी अ सेशन ऑफ द लेटर पीरियड। तो आई वुड थिंक कि अगर हम कहानियों के अंदर याद करें तो अनफॉरगेटेबल स्क्रिप्ट्स थी जो कि अगेन रियलिटी के ऊपर बेस करती थी। इस तरह के लिस्ट थी जैसे कि ड्रामा जो था बिल्कुल टैबू चीज़ों के ऊपर लगता था कि एक रेस लगी हुई है, यानी कि देखते हैं कि वो कौन सी चीज़ है, प्रोस्टिट्यूशन है या एक मौलवी की सेक्सुअलिटी के ऊपर कुछ आपने कमेंट करना है। कैन यू इमेजिन समथिंग लाइक दैट टुडे? और उसका नाम, उस ड्रामे का नाम था, मुझे 4-5 तो यूं करके याद हैं, आपको भी याद होंगे, क्योंकि वो एक ड्रामा नहीं था, वो अक्रॉस द बोर्ड ड्रामे थे। एक मौलवी की फ्रस्ट्रेटेड सेक्सुअल नीड के ऊपर थी कि ही वांट्स अ कंपेनियन, ही वांट्स यू नो, एंड व्हाट्स रॉन्ग विद सोसाइटी दैट दे थिंक दैट अ मौलवी शुड बी चेस्ट एंड ही शुड नॉट यू नो बी हैप्पी। एंड रिसेंटली आई सैट इन अ प्लेन एंड इन फ्रंट ऑफ मी वाज अ मौलवी, वेरी मच अ मौलवी, ऊंची शलवार वो यूं करके थी, और वो एक बुर्का क्लैड औरत जो उसकी गालिबन बीवी थी उसे फ्लर्ट कर रहा था, और इतने प्यारे लग रहे थे दोनों कि वो एक दूसरे को ग्लांसेस दे रहे हैं, और यू नो वो उसको कह रहा है आपने ये खाया, नहीं ये मैंने नहीं खाया, मुझे तो वो, मुझे कुछ आवाज़ें जो साउंड बाइट्स आ रही थी, और मैंने कहा आई वुड ट्रस्ट दिस मौलवी एंड यू नो हाउ वंडरफुल। सो आई थॉट ऑफ दैट मौलवी जिसकी निजात की कहानी थी वो। जस्ट लेट मी गो थ्रू द क्विक लिस्ट एंड देन वी कैन, दिस वॉज निजात, देन देर वॉज खंडरस, Kandras was a prostitute who decides to become good. So she moves into a decent locality. And then people find out, oh, once upon a time she was prostitute, evil. Let's get to her. And so they drive her out, you know, on a donkey or something like that. Then there were serials like Jhok Seyal, Khuda Ki Basti. Bilkul main sharti aapko kehti hoon ki wo purane black and white aapko cassettes milengi. Aap jahan se marzi usko play kar dijiye.
एक यू नो यूरोपियन क्लासिकल जो अपनी हाइट के ऊपर उसकी जो फोटोग्राफी और लाइटिंग और अदाकारी है वो उसमें आपको नजर आएगी. सो इट वॉज लाइक पीपल वर मेस्मराइज्ड एंड दे स्टार्टेड चेंजिंग, दे स्टार्टेड थिंकिंग डिफरेंट बिकॉज इट वॉज अक्रॉस द बोर्ड एंड देर वर नो सेंसरशिप. सो ही वॉज टॉकिंग, गाजी साहब वर टॉकिंग अबाउट Bhutto period and that you have a name like that. So Bhutto trusted entirely Azlam Asar, who you will hear also in a few minutes, that he gave a free, you know, but it was always with responsibility. There was always a code of, so what guides you? Does it mean you can do anything? No, it doesn't mean that. You will have to be responsible for what you say. You have to be responsible for the way you say it. Not merely for the sensational line. There is a thin line which you will never cross. And so you need to know that. And that's why you are in a school, to know what are the code of ethics, how it should be practiced, you know, and where are your limits so that you, and you know, get into an endeavor of creativity which will not be based on sensationalism or on manipulation or to create an effect. You will look for artistic ways to do it. You will look for metaphors to do it. You will look for, you know, that is great cinema of our place and our own stories. So you wouldn't need, I agree with some of our earlier speakers who said you won't need huge budgets for that. You will need to, yeah, I think Sarmad said that. You will need a close-up, which was had become a tradition in the 70s, although I now think that I wouldn't go for a close-up because with digital technology, you don't need to, as you know, they were low resolution cameras at that time. So it became a style. But I think now the technology is also asking for other artistic endeavors, and you should delve in it. So I think they want to see that we have some clips of 70s era. So maybe it would be nice to see it and share it. Going to take up what happened in the 90s, but as a State Department and state television, what censorship policies did to something like this was a complete change. The Zia era would just send on our desks certain rulings every day, and it went to a point that the dupatta became the central issue. The films which were commissioned, okay, you saw it on YouTube because it's available, but when it came out, it was never allowed to be shown in the cinema houses. So people really never got to see certain, and my students call it, they've got a new word coined for that. They call it the elitist cinema. So it's interesting, you can think about it, you know, that there were films which were made, you know, by intellectuals, so-called intellectuals. They were like new ways of saying something. But cinematically, maybe, you know, and script-wise and representation-wise, you may like to raise a discussion on that, a really deep discussion on the film. After you see it, I think you should raise this. And there are many interesting aspects on how to read into the representation which a film is causing. 80s was the time that we were working, and we were also creating how to be able to say what we want to say. I remember Shahzad Khalil was called by a general who was the chairman of PTV, General Mujibur Rahman, and he had done psychological warfare. He was a general of psychological warfare, and what is he doing, you know, sitting there as
the chairman of Pakistan Television. I mean, this was the height of thing. And he would start interfering in our he knew what we were doing individually. He knew us by name, and we were like, you know, being watched. And Shahzad Khalil, very prominent dramatist and amazing person, he wanted to turn into a Buddhist, by the way. He had almost got caught and things. So he was a liberal-minded person who was reacting to things. He was called by General Mujibur Rahman and asked why your hero runs in a scene and he is to take refuge from a crowd who is a lynch crowd. And he enters into a church and he gets the refuge over there. And he was asked why his hero didn't get refuge in a mosque and why did he have to go into a church. So he was a very hazir jawab person, Shahzad Khalil. So Shahzad Khalil said because he would have had to take off his shoes and he didn't have time for that. So he entered a church. So, you know, and then he got a big shut up and, you know, told to. But this was what was being. One of my films, a very innocent film called Subhe Lahore, was a 15-minute piece of Lahore waking up done on 16-millimeter film. And I was called and asked why it was so depressing. And of course, it was depressing. I wanted it to be that way. But I had used the mechanics in which I would not be censored. So we had learned how to, you know, circumvent the cutting. And so the censor committee never knew what to cut out of the film because the whole film was made in a way that you couldn't cut that feeling out. So, you know, that's the way then people with some kind of a, you know, commitment started working. And these were the same people who had been trained to do different things. So when the order comes for censorship and you are a thinking person, you can in a film, you know, try to do it by images, by creating sounds, by you want to, you know, say what you want to say. Do you think the cinema, if it ever revives, would it come through the television industry? I think it will come through the digital process. Digital would be computers or cameras. Yeah. I'm saying television, literally starting on as television. As versus 35 millimeter. Yes, exactly. Okay. As versus cinema hall. I think it should coexist. I mean, the phenomenal cost of 35 making film technology is easily going to go into crores. So you have a story of that kind. You have a budget of that kind, and you have that kind of money to invest in, then you can go into 35 millimeter, and it should coexist. It should not be that, you know, there is a formula there. But I think what is interesting is to really use the digital media, train people for that, because it's a lightweight, economical media, independent thinking people who have their own original stories to tell. I think it will be something that they should need to. I am personally think that that's a revolution. Yes, they let you smile. When you say cinema dubara aa sakta hai ya nahi, this is fine, I think, nahi? Theek hai, haan, bilkul. Bilkul sahi hai. Haan, main aapko bata raha hoon. Ji, bilkul. Iska taluk हमारा जो मौजू है उसके कॉन्टेक्स्ट में भी ये समझने की बात है कि वो एक स्टेट मीडिया था. यू हैव नो एक्सपीरियंस ऑफ स्टेट मीडिया बीइंग द ओनली मीडिया इन द कंट्री. वो एक दुनिया ही और थी. उसमें हर चीज़ पे, पूरे मीडिया पे कंट्रोल था, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे, रेडियो पे. रेडियो भी हुकूमत का था और हुकूमत का एक प्रेस ट्रस्ट था जिसके अखबार निकलते थे. इंडिपेंडेंट मीडिया बहुत डिफाई करता था, कोशिश करता था, बल्कि उस ज़माने में कहा जाता था कि अगर आप इस्लामाबाद में रहें, पीटीवी देखें और पाकिस्तान टाइम्स पढ़ें तो सुख चैन से रहेंगे, कोई पता नहीं चलेगा आपको मुल्क में क्या हो रहा है. सिनेमा जो है, मैं आपको बता रहा था कि 60s का ज़माने जो है वो गुजर गया और आप लोगों को पता नहीं. आप इमेजिन करें कि 60s में और 70s में कराची की पॉपुलेशन कितनी होगी, जो इस वक्त है उससे 1/4 होगी. नाउ व्हेन आई टेल यू, इमेजिन कराची हैड मोर देन 100 सिनेमा हाउसेस इन 70s.
more than 100. I was brought up on cinema. The cinema was my bistec and my Harvard. हॉलीवुड की फिल्में देखकर और पाकिस्तानी और इंडियन फिल्में देखकर हम बड़े हुए हैं, उन्हीं यानी वो जो हमारी इमेजिनेशन वगैरह उसमें. अच्छा, सिनेमा मुल्क में सिर्फ सिनेमा की बात नहीं है, सिर्फ मीडिया की बात नहीं है, बल्कि आर्ट्स की बात है, क्रिएटिविटी की बात है, जिसमें शायरी भी है, जिसमें फिक्शन भी है, जिसमें तहकीक भी है, रिसर्च भी है, उसमें साइंस भी है. जो राहत काज़मी को बहुत शिकायत थी, उसका ताल्लुक होता है रूलिंग आइडियाज़ से. What are the ideas that are ruling your society? State कौन से ideas आप पे impose करना चाहती है? अभी 2 महीने पहले न्यूयॉर्क टाइम्स में एक आर्टिकल छपा जो इस तरह शुरू होता था कि there is this Bollywood movie which was 20 years in the making, ज़िंदगी ना मिलेगी दोबारा. And then the writer said कि मेरा मतलब ये नहीं है कि 20 साल से बन रही थी, बल्कि दिस फिल्म हैज़ बीन पॉसिबल बिकॉज ऑफ वॉट बिगेन 22 years अगो वॉज द इकनॉमिक लिबरेशन रिफॉर्म ग्लोबलाइजेशन द सोसाइटी ओपनड अप एंड इट इज़ द इम्पैक्ट ऑफ दैट दैट यू सी इन ए मूवी लाइक जिंदगी ना मिलेगी दोबारा. तो हमारे यहाँ वो नहीं है, हमारे यहाँ उसका एनवायरनमेंट नहीं है. अब जो चीज़ें हम बाहर की देख लेते हैं तो उसमें हमारी एक यानी कहना चाहिए कि एक तरह की कैथारसिस हो सकती है, हमारे लोग जाके देखाएं. और हमारी जो फिल्में हैं वो सेंसर भी इस तरह होती हैं कि सेंसर नहीं होती हैं, सेंसर बोर्ड के चेयरमैन को पैसे पहुंच जाते हैं. अच्छा, ये सही है, बिल्कुल. अच्छा, तो तो ये जब तक रूलिंग आइडियाज़ नहीं बदलेंगे, जब तक ये चीज़ें नहीं बदलेंगी. हमारे मुल्क में एक डी इंटेलेक्चुअलाइजेशन का प्रोसेस है जिसमें डिबेट की कमी है, जिसमें सीरियस रीजनड, आपको शिकायत होती है कि वो टॉक शोज़ पे लोग लड़ रहे हैं, है ना? क्यों? इसलिए कि वो एनवायरनमेंट नहीं है. रैशनल डिबेट बहुत मुश्किल होती जा रही है इस मुल्क में, क्योंकि रैशनल डिबेट में आप क्वेश्चन करेंगे चीज़ों को. जब मज़हब का असर गालिब होगा, जब मज़हब हर चीज़ पे हावी होगा या लोग हर चीज़ में मज़हब को इन्वोक करेंगे, तो फिर क्वेश्चन करना, डाउट करना, चैलेंज करना मुश्किल होगा. तो ये वो बातें हैं जिनकी वजह से मीडिया के स्टैंडर्ड्स भी वो हो रहे हैं. अच्छा, वहाँ जो हम 60s की बात कर रहे हैं, बिकॉज वी शुड ऑल्सो कीप रेफरिंग टू द थीम ऑफ 60s की बात ये है कि ये सही है कि वो गोल्डन पीरियड भी हम कह रहे हैं, है ना, गोल्डन पीरियड. ये नॉस्टैल्जिया है, ये इसमें रोमांस का एक एलिमेंट होता है. पीपल ट्राई एंड रिकॉल के भाई पुराने ज़माने बहुत अच्छे थे. बहुत सी बातों में बहुत अच्छे नहीं थे, बल्कि बिल्कुल अच्छे नहीं थे. और बहुत ही ऑप्रेसिव ज़माना था. और वो ज़माना था जैसे कि ज़ियाउल्लाह के आने के बाद की बात है, एक सेल्फ सेंसरशिप की बात है, ख़बरें बिल्कुल वो नहीं मिलती थी कि जो है. एक ज़माना था सेंसरशिप का, क्योंकि इसमें लव सेंसरशिप भी है. I'll tell you that even the print media was subjected to what we call the pre-publication censorship. आपको बिल्कुल उसका अंदाज़ा नहीं हो सकता. और pre-publication censorship का मतलब ये होता था कि जब आप अखबार छाप रहे हैं तो आप वो अखबार जाके दिखाएं किसी information officer को, वो sign करे तो वो छपेगा. जब ये उन्होंने ज़ियाउल्लाह ने 79 में लागू किया प्री पब्लिकेशन सेंसरशिप, तो शुरू में क्या हुआ, एंड आई यूज़ टू बी इन ए न्यूज़पेपर, आई वाज इन डॉन, तो ये हुआ कि इंफॉर्मेशन ऑफिसर ने कहा ये खबर निकाल दो, निकाल दी और वो ब्लैंक पेपर, ब्लैंक स्पेस छप गया. 2-3 दिन में वो हैरत लोगों को हुई, क्योंकि व्हेन यू सी ए ब्लैंक स्पेस यू कीप वंडरिंग क्या थी खबर, कौन सी चीज़ निकाल दी, मस्ट हैव बीन, है ना. तो उससे और एक एक बेचैनी फैलती थी. तो फिर उन्होंने कहा नहीं, यू कांट लीव एनीथिंग ब्लैंक, फिल इट विद समथिंग अप्रूव्ड. तो वो जो ज़माना था, उस ज़माने में मैं अखबार में काम करता था, तो मैं लोगों से, लोग मुझसे पूछते थे कि भाई क्या हो रहा है, व्हाट इज़ द न्यूज़, तो मैं कहता था हाउ डू आई नो, आई वर्क इन ए न्यूज़पेपर. तो तो वो ज़माने थे. तो वो जो एक आइडियलाइज करना है, उसमें उसमें इंफॉर्मेशन
जो अथॉरिटी है उसको चैलेंज करना, कोई ऐसी जैसे कि शीरी कह रही थी कि वो इन्होंने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई कि ये डिप्रेसिंग है या ये क्यों है। मुझे याद है कि वो क्रिकेट मैच हो रहा था और कोई आके पूछा, पाकिस्तान हार गया फाइनल में जाके, ये नवाज शरीफ का ज़माना था लेकिन ये इंडिपेंडेंट चैनल्स अभी नहीं आए थे, तो मैंने कमेंट किया, मैंने कहा कि भाई अगर जीत जाते हम, हमारे लोग वैसे ही खुशी को तरसते हैं तो थोड़ी खुशी मिल जाती उन्हें। इट वॉज सेंसर्ड बाई द प्रोड्यूसर हिमसेल्फ। उसने कहा कहीं ऐसा ना हो कि वो ये, इट वॉज ए बिटवीन द लाइन्स कमेंट ऑन कि भाई कितने लोग उदास हैं, कितने नाराज़ हैं, सूरत हाल बुरी है। तो वो उस तरह के ज़माने थे। तो उसमें ये सही है कि जो हमारा उर्दू लिटरेचर है उसने मवाद कंटेंट प्रोवाइड किया टीवी ड्रामों को और शॉर्ट स्टोरीज को ड्रामाटाइज किया गया और उससे इंस्पायर होके जो कुछ लिखे गए, लेकिन उसमें सारा कंटेंट जो था वो था जैसे कि आज के जो न्यूज़ है टेलीविज़न की वो शुरू के सालों में प्रिंट मीडिया इंस्पायर्ड थी, इसी तरह पाकिस्तान टेलीविज़न वॉज रेडियो पाकिस्तान इंस्पायर्ड। बिफोर द टेलीविज़न केम रेडियो, और एक ही रेडियो होता था, मीडियम वेव सरकार का होता था, और रेडियो में वही ग्लैमर हुआ करता था जो बाद में टीवी में हुआ। मुझे याद है कराची का जो ब्रॉडकास्टिंग स्टेशन हुआ करता था, वहाँ जाना, अंदर जाना, उसमें सब राइटर्स बैठे हैं, लोगों की जो उस ज़माने की मशहूर आवाज़ें थीं उनको लोग पहचानते थे, उनको उसी तरह हीरो वर्शिप उनकी होती थी, आइकॉनिक उनकी एक हैसियत होती थी। तो वो जो रेडियो प्ले था वो उससे इंस्पायर होके टेलीविज़न प्ले हुआ, इसीलिए उसमें डायलॉग ज़्यादा, इंडोर्स ज़्यादा। तो ये अच्छा, अब यहाँ पे एक फिर सवाल दो तीन उठ रहे हैं, वी विल कंटिन्यू टॉकिंग आई थिंक टिल असलम अज़हर कम्स अस, बट लेट्स ट्राई टू रैप अप व्हाट वी आर रियली सेइंग। जी, आप लोगों ने बात की ज़ियाउल हक के दौर की और उसमें मतलब इतना सप्रेस किया जाता था आवाम को, लेकिन अगर मैं ज़ियाउल हक के दौर को देखता हूँ तो मुझे वहाँ पे तन्हाइयाँ जैसा ड्रामा भी मिलता है, वहाँ पे मुझे आंगन टेढ़ा जैसा ड्रामा मिलता है जहाँ पे घर की जो लीडिंग पर्सनैलिटी है वो एक औरत है, और मैं तन्हाइयाँ देखता हूँ तो उसमें भी मुझे एक औरत का किरदार मिलता है जहाँ पे एक औरत, एक लड़की अपने वालदेन के मरने के बाद पूरी अपनी स्टोरी बनाती है। तो अगर इतना सप्रेस सोसाइटी है और इतने मसले मसाइल थे तो मुझे जब वो वाले ड्रामे मिलते तो मैं कंफ्यूज हूँ, मुझे पता नहीं है कि मैं वो बात को अमल करूँ या मानूँ, या ये जो मैं देख रहा हूँ उसको सोचूँ उसको मानूँ, तो इसमें बस आप लोग मुझे क्लैरिफिकेशन थोड़ी बता दीजिए। नहीं, आई थिंक इट्स ऑब्वियस कि क्यों था ये। आपने गालिब को पढ़ा है, थोड़ा बहुत जानते हैं ना, उससे अच्छी पोइट्री कोई हो सकती थी, बट ही रोट इन द मोस्ट ऑप्रेसिव ऑफ टाइम्स। इन ऑप्रेसिव टाइम्स यू राइट फिक्शन एंड पोइट्री जिसमें के क्रिएटिविटी बहुत होती है। फैज़ सारा का सारा उस ज़माने का है कि जिसमें पाबंदियाँ थीं, ये लोग जेलों में जाके लिखते थे, है ना। ज़ियाउल हक़ के ज़माने में क्योंकि पॉलिटिकल एक्सप्रेशन नहीं था, क्योंकि सोशल फ्रीडम्स वो नहीं थी, तो ये प्लेस जो थे ये डाइवर्जन भी थे, ये स्केप भी थे, और एक ही चैनल होता था, कैप्टिव ऑडियंस होती थी। ये नहीं होता था कि एक वक्त में 10 ड्रामे चल रहे हों, तो उसमें एक टैलेंट का कंसंट्रेशन और एक यानी मैक्सिमाइजेशन ऑफ द यूज़ ऑफ टैलेंट भी था। लेकिन उन अच्छे ड्रामा सीरियल्स के होने का मतलब ये नहीं है कि ज़ियाउल हक़ के ज़माने की जो सोशल कंडीशंस थी या जो उसका इम्पेक्ट सोसाइटी में पड़ा वो निगेट हो गया। बहुत शुक्रिया इस सवाल को पूछने का। मैं इसको चाहूँगी कि थोड़ा सा इस बात को और बढ़ाऊँ कि जो एंटरटेनमेंट वैल्यू की बात अर्लियर हुई थी कि हम, और वो पाकिस्तान के बनने के फौरन बाद ही जब रब निश्तर ने कहा कि हमें फिल्में देखनी चाहिए, हमें बनाने की क्या ज़रूरत है, तो हमें अपनी बनाने की ज़रूरत यह है क्योंकि हमने अपने मुआशरे को एक और करेजियस फ्यूचरिस्टिक उसकी तरफ भी लेके जाना है, रोल मॉडल की तरफ। तो अगर आप अच्छी अच्छी कहानियाँ, रवायती कहानियाँ बताते रहेंगे तो ज़माना जो है वो कहीं और जा रहा होगा, आप कहीं और जा रहे होंगे, और आपके अंदर दरमियान कोई एक क्लैश रहेगा, आपकी सोसाइटी एक ग्लोबल सोसाइटी या इवन आपकी प्रोविंशियल सोसाइटी या इवन आपके मोहल्ले की सोसाइटी से फिर फ़र्क होती जाएगी। तो आपको थोड़ा सा उस तरीके से बर्दाश्त
अपनी और वो सारी चीज़ें जो एक इंसान को उस चीज़ के करीब लेके जाती हैं जहाँ पे वो कदरें ज़रूरी हैं, वो आपको इन कहानियों में मुलव्वस मिलती हैं। अब ट्रेडिशनल कहानियाँ, जो रवायती कहानियाँ, उन सब में ये चीज़ मौजूद है, लेकिन उसको हमें थोड़ा सा आगे लेकर के जाना है। जिस तरह एक कहानी है कि अब औरत का काम करना ज़रूरी है, इसलिए वो हमेशा से काम करती आई है, खेतों में काम करती आई है, दूध जोती है, कैटल का ख्याल रखती है, जो एक फार्म्स के ऊपर सारी फैमिली है, उसका कदरों कीमत हमें अब उसका उधार चुकाना है उस औरत का। अब उसको पढ़ाना है थोड़ा सा, उसको कुछ हाइजीन का पता चलना चाहिए, उसको अपने हकूक़ का थोड़ा सा पता चलना चाहिए जो उसके लिए ज़रूरी है। कोई औरत अपने हकूक़ इस तरीके से आराम से ख़राब तरीके से नहीं इस्तेमाल करती, लेकिन वो बचाती है अपने ख़ानदान को और उसको ये पूरा हक है। तो उसको अब ये कहना कि काम करना जो है तुम्हारे लिए, आप उसको उसकी कीमत नहीं मिलेगी, या हर काम करने वाली औरत अपने घर को नेगेट करती है, या शहरों में अगर वो अपनी मजबूरी से भी काम कर रही है या अपनी दिलचस्पी से काम कर रही है तो लिहाजा वो बुरी औरत है, उसका घर हमेशा बुरा दिखाया जाएगा, उसके बच्चे हमेशा गंदे दिखाए जाएंगे, वो अपने फर्मा बरदार बीवी का रोल नहीं अदा कर रही, उस तरीके से तो वो क्लीशे सा बन जाएगा और वो एक ख़तरनाक लेवल के ऊपर भी जा सकता है। फिर उसकी कदर कीमत एक इंसान की जो इतना कुछ कर रही है उसको आप उसका हक नहीं दे रहे। तो इस तरीके से आपको बढ़ाना है वो चीज़ें। अब वो एक अजीब सिचुएशन में, जो कि रियलिस्टिक नहीं है, कि वो सरमद भी जिस तरह बता रहे थे कि अगर वो बेचारी अपने पूरा ओवरकोट पहन के सो रही है क्योंकि वो बेडरूम का सीन भी रखना है, लेकिन सेंसरशिप भी नहीं बता रही, तो वो एक अजीब मजाक सा होने लगता है। तो एक ऐसी चीज को आगे लेके चलना भी ड्रामों के जरिए हो सकता है। तो उस तरह की एक छोटी सी बात और मैं, सोशल चेंज जो है उसका जो रिश्ता है थिएटर से, फिल्म से, टेलीविजन से, तो ये सोशल चेंज को रिफ्लेक्ट भी करते हैं, उसको मोटिवेट भी करते हैं, उसको अनाउंस भी करते हैं। और इस सिलसिले में पूरी एक जो तारीख आप लोग पढ़ते होंगे शायद, ए डॉल्स हाउस के बारे में पढ़ा है आपको, पता है, यू नो ए डॉल्स हाउस है ना? हाँ हाँ, ए डॉल्स हाउस इप्सन का जो प्ले है वो लिखा गया था 19th सेंचुरी के एंड में, बिल्कुल 100 साल से ज़्यादा हो गए। दैट वॉज द फर्स्ट प्ले विच अनाउंस द एमानसिपेशन, द एम्पावरमेंट ऑफ वुमन, एक हाउस वाइफ। तो ये जो ज़ियाउल्लाह के ज़माने की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें ये जो सटल मैसेजेस होते थे ये बड़े कंट्रोल्ड होते थे। अशफाक साहब जो ड्रामे लिखते थे उसमें औरतों की आज़ादी का परचम नहीं होता था, उसमें ये नहीं होता था कि तू इस आंचल को एक परचम बना लेती तो अच्छा था, है ना, ये नहीं होता था। ये होता था कि अगर कोई प्ले है उसकी एंडिंग ऐसी होनी चाहिए कि द वुमन मेक्स ए कॉम्प्रोमाइज। वो नहीं हो सकता था उसमें कि जो इप्सन का प्ले 100 साल पहले का था कि एक लड़की घर से बाहर निकल जाए और कहे कि नहीं मैं अपनी ज़िंदगी खुद गुजारूंगी, ये नहीं हो सकता था। जो इंडियन फिल्म थी ना एक, कोई शबाना आज़मी की, कि जिसमें शौहर जो है वो चला जाता है किसी और के पास, जब वो वापस आता है शी रिफ्यूजेस टू एक्सेप्ट हिम, ये नहीं हो सकता था, हमारे यहाँ नहीं हो सकता था। तो आई थिंक हम अपना आज का सेशन थोड़ा सा रैप अप करते हैं। एक ये कि पाकिस्तान की जो हिस्ट्री है, जो इसका लिटरेचर है, वो शुरू दिन से कॉम्प्रोमाइज्ड है, और किस तरीके से आपके लार्जर इवेंट्स जो हैं आपके मुल्क के, उन्होंने इम्पैक्ट किया चीज़ों को, और हम ही हैं जो उसको बदल भी सकेंगे और फ्यूचरिस्टिकली देख भी सकेंगे। दूसरा, एक स्टेट मीडिया का हमने देखा कि वो शुरुआत ऐसे हुई, और टैलेंट का हमें अंदाज़ा हुआ कि पाकिस्तान में कम नहीं है। यहाँ भी एक इंडस्ट्री चलाने के लिए आज अगर हमें टीवी इंडस्ट्री आप कहें कि यहाँ लगनी चाहिए, तो वो लगता है कि सुपर कामयाब होगी, क्योंकि यहाँ पे वो सारी चीज़ें मौजूद हैं जो बन सकते हैं। तो ये सारी होपफुल चीज़ें भी हैं। और दूसरा ये कि स्टेट मीडिया, BBC भी स्टेट मीडिया है उतना ही जितना पाकिस्तान है, तो आया उसकी रेगुलेटरी प्रोसेसेस जो स्टेट मीडिया के हैं, अगर वो प्रोवाइड ना करे और सिर्फ अपने फ़ायदे के लिए चीज़ें उठा के करने लगे, तो वो फिर एक अलग किस्म का कमेंट है। क्योंकि ग्रास रूट लेवल पे जो लोग रहते हैं हमारे पाकिस्तान के कोने खुतरों में, उसके अंदर आपका अभी भी PTV ही चल रहा है, तो उसको एक अपना रोल अदा करना है। उसको कंपटीशन में आने की मेरा ख्याल में कोई ज़रूरत नहीं है प्राइवेटाइज चैनल से, बल्कि उसको एक लीडरशिप रोल अदा करना चाहिए। जिस तरह सरमद आज कह रहे थे कि मेरी कहानी में, तो इतने मैं खुद हैरान हूँ कि लोग क्यों इतना देख रहे हैं, वो तो सादी सी कहानी है,
So I think he said it all in that very profound way. You do it well. Don't do it like, you know, in a crassy way. Use modern techniques, you know, think things out, and you will look at, you know, the simpler themes, the more human themes, learn how to put stories, real stories, into good screenplays. Like to, you know, like be good in writing, be good in your imaginations, and I think you, with good techniques, you will probably create that. And it's a new world we are living in. Whatever we have said so far has been about martial laws and about things. Today, you are post-1990, you are in another world. So we have been talking history, but it is not irrelevant. You need to delve in it. I think you need to research in it. There needs to be alternative histories written. Abhi bahut mainstream history, jo PTV ke sanctions wali history hai, wo shayad abhi hai ya wo bhi nahi hai. Lekin certainly an alternative history needs to be written, and that I think is your challenges which are coming up in the future. So thank you so much for being there.